आज आप और आपका भाई मिलके बनाएंगे एक 8 लाख रुपए का रॉक सॉलिड परफॉर्मेंस वाला गेमिंग पीसी बिल्ड जो कि टॉप ऑफ द लाइन लुक्स तो ऑफर करता ही करता है, लेकिन परफॉर्मेंस के क्या ही कहने जनाब। Ryzen 7 9800 X3D इसमें दुनिया का वन ऑफ द बेस्ट गेमिंग परफॉर्मेंस वाला प्रोसेसर हमने पेयर किया। 32 GB की 6000 मेगाहर्ट्ज CL30 लेटेंसी वाली 8 GB रैम है। सफायर का B850 नाइट्रो प्लस मदरबोर्ड है जो कि इंश्योर करेगा उनका सिस्टम फुली स्टेबल चले थ्रू आउट द कंटिन्यूअस वर्कलोड, और उसके साथ साथ कनेक्टिविटी ऑप्शंस, अपग्रेड पाथ वो भी बेहतरीन है। इसके अंदर 2 TB की Zen 4 स्टोरेज है जो कि इंश्योर करेगी कि जितना भी उनका डेटा है और रीड राइट्स हैं वो सुपर फास्ट हो जाएं। उसके साथ साथ स्टार ऑफ द शो इज द RTX 5070 Ti 16 GB विच विल इंश्योर कि उनका ओवरऑल 4K गेमिंग एक्सपीरियंस बेहतरीन हो जाए। 850 वॉट्स की पावर सप्लाई है फ्रॉम MSI 80+ गोल्ड एफिशिएंसी के साथ आती है। इट विल इंश्योर कि उनका सिस्टम थ्रू आउट देयर कंटिन्यूअस वर्कलोड कहीं पे भी कॉम्प्रोमाइज ना उनको मिले, फुली स्टेबल चले। और ये बिल्ड हमने प्लान की अराउंड द लियान ली O11 विजन कॉम्पैक्ट और इंतहाई खूबसूरत माशाल्लाह लुक आई है। और इसके अंदर चार चांद एक और चीज भी लगा रही है, दैट इज द थर्मल राइट LCD एंड द थर्मल राइट फ्रोजन इन्फिनिटी कूलर, और बहुत ही एस्थेटिक इसके अंदर इन्फिनिटी स्टाइल लुक आपको मिल जाती है। अगर आप इस तरह की बिल्ड ऑर्डर करना चाहते हैं तो जनाब ये बिल्ड 8 लाख रुपए कॉस्ट करती है। हम आपके मुताबिक सिस्टम्स को कस्टमाइज कर सकते हैं। आज ही हमारी टीम से रब्ता करें एंड वी विल मेक श्योर टू गिव यू गाइस द बेस्ट पॉसिबल रेट्स एंड द सर्विस इन टाउन। अस्सलाम वालेकुम।